ज़लज़ला आज राती में आमना ने समझ बने नहीं नवा तो मोड़ा नवा नवा असर क्या हे ज़लज़ला मैं तो भाई अल्लाह पर खड़ा पड़ना चला खैर ना अल्लाह के हुक्म नाल मत्था तुहाडा भोंतियो सी पेछा तुहाडा उत्तो सी ते तौबा तौबा करे दे कदा की कर सजदे पिया मेरा अगला पासा उठी गया मैं ना तेरे नाल मैं बड़ा बड़ा अशर करना है कोई जो जुल्म कीता ने तुहाडा सारा रकबा चिरिंदा वहिंदा है कदी चीरिया ये ने ना दा थोड़ा बंदा कपड़ा को फारे कोंदा अंदर सुत्या पिया वे दरे जेड़ा गाडर हलदा पिया आवे साथे और गाडर हलो है तो मैनू मंजी तो कुछ नहीं आखिया बोले मैं ज़लज़ला मुया मैं जाटा मैं बतवाट मंजी ते शुरू हो वना तू खुदा दे अमर नाल ना और पानी तो वादा है मेरा वादा तो आया से ना अल्लाह के हुक्म ना आया वादा तो है जो तू बंदे दा पोतरो है जरा है ज़लज़ला बंदे दा पोतरो वादा कुंडा खड़काते अंदर आवा इन्हें झुकी हलाई रखा बड़ा कुंडा तो ज़लज़ला मार तो बंदे वाले पासे आई वो ज़लज़ला तू बंदे वाले पासे मैं धिंगी थ्रू ले अपना मैं नहीं अंदा मैं अल्लाह दा बंदा हां तो और बंदा नहीं देता अल्लाह माफी दे बोल जा अल्लाह बा सदा आज तो बंदे थे तुम सदा मैनू दे हाँ देंदा नहीं मुझे पिया के आज मुआजर तेरे घर हूं उठे वंदा मरने मुआजर मेरा मेलिया वो मेरा मेलिया सा गला में ना बेलियां दी वजह तू कार कार ना बेलियां दी वजह तू अल्लाह के ना दे दीन कोई नहीं ना दी रड़ी काट अच्छा जो मैं बेईमान रहा मोट तो मैंने कुछ नहीं आता बेईमान ये ईमानदार मैं मौलवी हूं तुहाडे कोल पुछ मौलवी हो गया तो तेरे मुंह से दाढ़ी हो गया तेरे मुंह से तो ठोठी न होया मौलवी भला ज़लज़ला बनदा तो मोर तो तू जला है हां ज़लज़ला तू सब मैनू नहीं वेख सकदे असा नहीं देख सकते अल्लाह तो इन दिखाइंदा हां ते मैं तुहानू वेखदा गत्तियां जेड़े जेड़े जुल्म तुहाडे घर होंदे मोर तो मैं तो मोर तो बड़े इस पास दल्ला आया वा तू दल्ला उंदम तो गाल वारी नाल करे ना दल्ला उंदम तो खाने दे सने तेरे घर आ दे देश गांव के बोलना आज तू मजमून नु लाया थी बड़े मजमून तू पहले काय करे ना कहीं ले काय गाल है बदले ना मैं तो ज़लज़ले ते बुलेना चंगा मैं तो दुए पासो कीता ही कदा नहीं दुए पासो करे जो के एक पासो निकले हो होया तो वाड़ा से मर थंदा तो ਤੁਹਾਡੇ पैर फटी गए वाड़ा के चलेंदा सिंह मुरलेंदा सिंह मुरलेंदा जो तू यार तेरा प्यो है प्यो नहीं आंदा उठी बस मुकाबले दा विला